ये ना जी गाड़ी गरल सरफ लगाते थे तो गरल गरल की आवाज़ आती थी। ये गाड़ी की गरारी है जो दोनों साइडों पे बिल्कुल नहीं घूम रही, अंदर से इसके जो स्प्रिंग और रूल्स होते हैं वो टूट गए हैं। इसी तरह ये अभी हमने न्यू गरारी लगानी है सेल्फ को, ये देखें एक साइड पे पूरा मूव कर रही है और एक साइड पे मूव नहीं कर रही। सही गरारी की ये निशानी होती है कि एक साइड पे पूरा वर्क करती है, दूसरी साइड पे वर्क नहीं करती, और ये दोनों साइडों पे जाम है। इस गरारी का मसला है, अभी हमने चेंज करना, और सल्फ जो है गरल गरल करता है, लगाने जब सल्फ लगाते हैं वो क्लियर हो जाएगा फॉल्ट। अर्शिफ ऑटो केयर EFI इलेक्ट्रिशियन एंड कार है, सी लोकेशन है हमारी हाफिजाबाद की। अल्लाह हाफिज़।